ये रमजान का महीना है, रहमतों और सलामती का महीना, बख्शिश और तक़वा का महीना, सब्र और भाईचारे का महीना। दर हकीकत ये अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है, तो आइए इस महीने को मनाए। हाँ ये बोलते हैं रमजान मुबारक है, रमजान मुबारक है, रमजान मुबारक, रमजान मुबारक।